ବ୍ରେକ୍ ପରେ ଓଡ଼ିଶା ପ୍ରାଇମ୍ ବୁଲେଟିନ୍କୁ ପୁଣିଥରେ ସ୍ୱାଗତ। ନୟାଗଡ଼ ଜିଲ୍ଲା ରଣପୁର ରାଜ୍ୟ ତୈଳିକ ବୈଶ୍ୟ ସାଧବ ସମାଜର 36ତମ ବାର୍ଷିକ ସାଧାରଣ ଅଧିବେଶନ ରଣପୁର ବ୍ଲକ ନଛିପୁର ବିଦ୍ୟାଳୟ ପରିସରରେ ଅନୁଷ୍ଠିତ ହୋଇଛି। ସଭାପତି କୃଷ୍ଣଚନ୍ଦ୍ର ସାହୁ ଯୋଗଦେଇ ରିବନ୍ କାଟି କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମର ଉଦ୍ଘାଟନ କରିଥିଲେ। ରଣପୁର ରାଜ୍ୟର ଶତାଧିକ ଜନସାଧାରଣ ଯୋଗଦେଇ ଏଥିରେ ସାମିଲ ହୋଇଥିଲେ। ପରେ ପରେ ଶୋଭାଯାତ୍ରା ମାଧ୍ୟମରେ ସମସ୍ତ ସଦସ୍ୟ ଗ୍ରାମ ପରିକ୍ରମା କରିଥିଲେ। ଏହି କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମରେ ଗ୍ରାମୀଣମାନଙ୍କୁ ସମ୍ବର୍ଦ୍ଧିତ କରାଯିବା ସହ ବାର୍ଷିକ ଆୟ ବ୍ୟୟର ସମୀକ୍ଷା, ଅସହାୟ ପାଣ୍ଠି ଗଠନ ଆଦି କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ଅନୁଷ୍ଠିତ ହୋଇଥିଲା। ଭାଇମାନଙ୍କୁ ଏତିକି ଅନୁରୋଧ କରୁଛି ଯେ ସମସ୍ତେ ଏକତ୍ରିତ ହେଇ ଯେମିତି ଆଗରୁ ଆମର ଏଇ ସାଧବ ସମାଜ ଦେଶ ବିଦେଶକୁ ଯାଇ ବାଣିଜ୍ୟ ବେପାର କରି ଦେଶକୁ ସମୃଦ୍ଧ କରିବା ସଙ୍ଗେ ସଙ୍ଗେ ନିଜ ଜାତିକୁ ସମୃଦ୍ଧ କରିଥିଲେ ଏବଂ ଜାତିର ଟେକ ରଖିଥିଲେ, ସମାଜକୁ ଏକତାର ପ୍ରତୀକ ସ୍ୱରୂପ ପରିଦର୍ଶନ କରୁଥିଲେ। ରଣପୁର ରାଜ୍ୟ ତୈଳିକ ବୈଶ୍ୟ ସାଧବ ସମାଜର 36ତମ ଅଧିବେଶନର ମୁଁ ଅଛି ଅଭ୍ୟର୍ଥନା କମିଟିର ସଭାପତି। ସେ କ'ଣ କହିବେ ଆଜିର ସଭାକୁ ନେଇକି? ଆଜିର ଆମର ଏହି ସଭାରେ ଆମର ବିଭିନ୍ନ ରାଜ୍ୟରୁ ସଭାପତି, ସମ୍ପାଦକ ଏବଂ କର୍ମକର୍ତ୍ତା ବହୁ ନିମନ୍ତ୍ରିତ ହୋଇ ଆସିଛନ୍ତି। ସଭାର ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ ହେଲା ଆମର ଏହି ତେଲି ଜାତି ଏକ ମହାନ କିପରି ଏକ ଗଢ଼ି ଉଠିବ ଏବଂ ଉନ୍ନତି ହେବ ଏବଂ ଏହାର ଏକତା କିପରି ଆମ ସମାଜରେ ରହିବ, ଆମ ସମସ୍ତଙ୍କର ଆଜି ଶପଥ ନେବା ପାଇଁ ଆମେ ଏହି ଆଜି ପ୍ରଥମରୁ ଏଠାରେ ବସିଛୁ। ଆଜିର ସଭା କାର୍ଯ୍ୟ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆରମ୍ଭ ହେବାକୁ ଯାଉଛି। ତୈଳିକ ବୈଶ୍ୟ ସାଧବ ସମାଜର ପୂର୍ବତନ ସଭାପତି ରଣପୁର ରାଜ୍ୟର, ବର୍ତ୍ତମାନ ମୁଁ ଶୀର୍ଷ ସମ୍ମିଳନୀର ସଭାପତି ଅଛି। ଶୀର୍ଷ ସମ୍ମିଳନୀ ଅର୍ଥାତ୍ ଆମର 13ଟି ସଂଗଠନକୁ ମିଶି ଗୋଟେ ଶୀର୍ଷ ସମ୍ମିଳନୀ ହେଇଛି, ଯାହାକି ଓଡ଼ିଶାର ଅଧେକ ଏରିଆ ଅଞ୍ଚଳ ଦଖଲ କରୁଛି। ଆଜି ଏଠାରେ ସମବେତ ହେଇଛୁ ଆମର ସ୍ୱଜାତୀୟ ମାନେ ତେଲି ଜାତିର ବନ୍ଧୁମାନେ ସମସ୍ତେ, ଆମର ପୂର୍ବ ଗୌରବକୁ ଅକ୍ଷୁଣ୍ଣ ରଖିବା ପାଇଁ ସମସ୍ତଙ୍କ ଭିତରେ ଏକତା ସୂତ୍ରରେ ବାନ୍ଧି ହୋଇ ରହିବା ପାଇଁ ଆମର ପ୍ରତିବର୍ଷ ଏଭଳି ଗୋଟିଏ ସଂଗଠନର ସଭା କରାଯାଏ। ପୁଣିଥରେ ବିପର୍ଯ୍ୟସ୍ତ ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟ ସେବାର କାହାଣୀ। ନୂଆପଡ଼ା ଜିଲ୍ଲାର ଖଡ଼ିଆଳ ମହୁଲଚର ଗାଁରେ 3 କିଲୋମିଟର ଖଟରେ ଭୁଆ ହୋଇଛନ୍ତି ରୋଗୀ। ସରକାର ଯୋଜନା ଉପରେ ଯୋଜନା କରିଚାଲିଛନ୍ତି, ହେଲେ ବାସ୍ତବରେ ଗ୍ରାମାଞ୍ଚଳର ଚିତ୍ର ଏପରି ଅବହେଳିତ ଯେ ମହୁଲଚରଣ ଗାଁ ଲୋକେ ରାସ୍ତା ନିର୍ମାଣ ପାଇଁ ଖଡ଼ିଆଳ ବିଡ଼ିଓଙ୍କଠାରୁ ଆରମ୍ଭ କରି ନୂଆପଡ଼ା ଜିଲ୍ଲାପାଳଙ୍କୁ ବାରମ୍ବାର ଲିଖିତ ଭାବରେ ଜଣାଇଥିଲେ ମଧ୍ୟ ପ୍ରଶାସନର ଅବହେଳା ଯୋଗୁଁ ଏଠାରେ ରାସ୍ତା କାମ ହୋଇପାରୁନାହିଁ। ନରସିଂହର ପରିବାର ଅତ୍ୟନ୍ତ ଗରିବ ହୋଇଥିବାରୁ ତାଙ୍କୁ ସରକାର ତରଫରୁ ମାଗଣାରେ ଚିକିତ୍ସା ଯୋଗାଇ ଦେବାର ଆବଶ୍ୟକତା ରହିଛି। ଗଜପତି ଗଞ୍ଜାମ ସୀମାନ୍ତ ତପ୍ତପାଣିଠାରେ ବ୍ରହ୍ମପୁର ଜିଲ୍ଲା ପୁଲିସ ପକ୍ଷରୁ ଏକ ନୂତନ ପୁଲିସ ଫାଣ୍ଡିର ଶୁଭ ଉଦ୍ଘାଟନ କରାଯାଇଛି। ଗଞ୍ଜାମ ଜିଲ୍ଲା ଆରକ୍ଷୀ ଅଧୀକ୍ଷକ ବ୍ରାଜେଶ ରାୟ ମୁଖ୍ୟ ଅତିଥି ଭାବରେ ଯୋଗଦେଇ ପୁଲିସ ଫାଣ୍ଡିର ଉଦ୍ଘାଟନ କରିଥିଲେ। ତପ୍ତପାଣି ଘାଟି ଅଞ୍ଚଳରେ ବାରମ୍ବାର ଦୁର୍ଘଟଣା ଏବଂ ରାହାଜାନୀ ହେଉଥିବା ବେଳେ ହେଡ୍ଲାଇନ୍ସ ଓଡ଼ିଶା ଟିଭିରେ ଏନେଇ ପ୍ରଥମେ ଖବର ପ୍ରକାଶ ପାଇଥିଲା। ରାଜ୍ୟ ସରକାରଙ୍କ ଉଦ୍ୟମରେ ତପ୍ତପାଣିରେ ଏକ ପୁଲିସ ଫାଣ୍ଡି ନିର୍ମାଣ ହେବା ଫଳରେ ଅଞ୍ଚଳବାସୀଙ୍କର ଖୁସି ବ୍ୟକ୍ତ କରିଛନ୍ତି। ଏ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମରେ ସ୍ଥାନୀୟ ଜନସାଧାରଣଙ୍କ ସହ ପାଠପୁର ଥାନା ଅଧିକାରୀ ଏବଂ ଆମ ପୁଲିସର ସଦସ୍ୟମାନେ ଯୋଗ ଦେଇଥିଲେ। ପାନିରେ ଆମେ ଏକ ଆଡ଼ପୋଷ୍ଟ ଆଜି ଶୁଭାରମ୍ଭ କରାଯାଉଛି। ଏଠି ସିକ୍ୟୁରିଟି ଭ୍ୟାକ୍ୟୁମ୍ ଆମେ ଫିଲ୍ କରିଥିଲୁ, ତ ଏକ ରେଗୁଲାର ଏଠି ପୋଷ୍ଟ ଯେଉଁଠି ଆଗରେ ଯେଉଁ ପୁଲିସମ୍ୟାନ୍ ଏଠି ରହୁଥିଲେ ବି ଆଗରୁ, ସେମାନେ ପାଇଁ ଗୋଟେ ଏକ ବ୍ୟବସ୍ଥା କରାଯାଇଛି ତାକି ସେ ପର୍ମାନେଣ୍ଟଲି ରହିପାରେ ଏଠି। ତା ଛଡ଼ା ଗୋଟେ ବିଟ୍ ହାଉସ୍ ପୁଣାମାରୀରେ ବି କରାଯାଇଛି ତାକି ସେ ଏରିଆରେ ଯେଉଁ ସିକ୍ୟୁରିଟି ଭ୍ୟାକ୍ୟୁମ୍ ଥିଲା ତାଙ୍କ ଫିଲ୍ କରିବା ପାଇଁ। ଫାଣ୍ଡି ଆମେ ପରିବାର ମୁଖ୍ୟ ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ ଥିଲା, ଏ ଅଞ୍ଚଳରେ ଆମର ପ୍ରାୟ ତପ୍ତପାଣି ବା ଟିଗୋବିନ୍ଦ ପଞ୍ଚାୟତ ହିସାବରେ ଯେଉଁଟା ଯେତିକି ଏରିଆରେ ଆମର ଘାଟି ସେକ୍ସନ୍ ଅଛି, ସେ ଘାଟି ସେକ୍ସନ୍ରେ ଦୁର୍ଘଟଣାଗ୍ରସ୍ତ ବେଶୀ ହେଉଛି। ସେଇଥିପାଇଁ ଯେତେବେଳେ ଆମେ ଏଠି ଚାହୁଁଥିଲୁ ଯେ ଏ ଦୁର୍ଘଟଣାଗ୍ରସ୍ତକୁ ଏବଂ ଦୁର୍ଘଟଣାରେ ବଞ୍ଚେ ମାନେ ବୟ କରିବା ପାଇଁ, ଜୀବନ ରକ୍ଷା କରିବା ପାଇଁ ଗୋଟେ ନିହାତି ଭାବରେ ପୋଲିସମାନଙ୍କର କିଛି ସହାୟତା ଆମକୁ ଆବଶ୍ୟକ ଦରକାର। ସେଇଥିପାଇଁ ଆମେ 1.5 ବର୍ଷ ହେଲା ଡିଜିଙ୍କୁ ମିଶିଥିଲୁ ଏବଂ ଏବେ 10 ମାସ ହେବ ଏ ଯେଉଁ ଆମର ତପ୍ତପାଣି ଅଞ୍ଚଳର ଯେଉଁ ଗୋଟେ ଆକସ୍ମିକ ଗୋଟେ କାମ ଭିତରେ ପୋଲିସ ପ୍ରଶାସନ ସହିତ ଗୋଟେ ଘଟଣାଟି ଘଟିଲା ଇନ୍ସିଡ଼େଣ୍ଟ ହିସାବରେ, ସେଇଥିପାଇଁ ଆମେ ସେଇଠି ଅନୁରୋଧ କରୁଥିଲୁ। ଏଇଠି ଗୋଟେ ଚୋରି ଡକାୟତର ବାତାବରଣ ଦିନକୁ ଦିନ ବଢ଼ୁଛି।
पानी जलर सुव्यवस्था करने उद्देश्य गंजाम जिला पोलसरा स्थित सुबुदी साहे एक उन्नत मानर सौरचालित पानी जल प्रकल्प शुभ उद्घाटन करते पोलसरा विधायक श्रीकांत साहू उक्त सौरचालित पानी जल प्रकल्प को पोलसरा एनएससी कार्यनिर्वाही अधिकारी प्रसन्न कुमार दास तत्वावधान में अनुषित होता बेले सम्मान्य अतिथि भाव में गंजाम जिला श्रमिक सामुख्य संपादक संतोष कुमार बेहरा पोलसरा नगर युव बिजेडी सभापति गोपाल कृष्ण साहू समेत बहु मान्यगण व्यक्ति मैंने उपस्थित थे। आसवा परवर्त खबर को ढेंकनाल जिला परझंग सरांग स्थित इंदिरा गांधी वैश्विक शिक्षा अनुष्ठान बीटेक डिग्री इलेक्ट्रोनिक्स टेलीकम्युनिकेशन छात्र छात्री मानक द्वारा विस्तार वार्षिक उत्सव अनुष्ठित होती है। उत्सव में नालकोर डेप्यूटी जनरल मैनेजर एसके गोग्रा कलिकता यूनिवर्सिटी कंप्यूटर साइंस विभाग प्रोफेसर संख्यान चौधरी प्रमुख उपस्थित थे। कलेज छात्र छात्री मानक द्वारा रंगारंग सांस्कृतिक कार्यक्रम आयोजित करा ओडिशा सुनामधिन्य गायिका अमृता नायकों स्वर में कलेज समस्त छात्र छात्री बेस उपभोग करते। आमे एटा फर्स्ट टाइम ना सॉरी सेकंड टाइम टेक्नो कल्चरल फेस्ट ऑर्गेनाइज करूचु जहाँ नाम है विस्तार 2.0। सो एटा होची आमर एरिना देखी पार्थिवे आपण आमे एठी सब मिसिकी फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर थर्ड ईयर फाइनल ईयर मिसिकी सब एटा को ऑर्गेनाइज करूचु जोठी बेसिकली आमर हाथ अच्छी थर्ड ईयर मानकर जेमिते समस्त एन्जॉय करि परिबे फेस्टा को आ सबटु बब्बल बेस्ट होबा को जाउचे विस्तार केमती कौन कहे फंक्शन आज मैंने एंजय कर बहुत एंजय करें आज आम स्टार नाइट भी आसार नाइट अच्छी आम आज अमृता नायक जी बहुत ही फेमस अच्छा आम हॉलीवुड इंडस्ट्री आप तो शुणी थे हमनवा सॉन्ग रो कवर भी अच्छी तो से आम बहुत एक्साइटेड अच्छू आज ये सेलिब्रेट होमर विस्तार 2.0 सो बहुत एक्साइटेड अच्छू आम बहुत सुंदर गोटे कार्यक्रम बहुत सुंदर पिला भत्तवा मुझे जस्ट परफर्म करके आसमी बहुत सारा भत्तवा मानते नर्माली आम आर्टिस्ट मैंने कलेज फेस्ट को बहुत भल पाऊ कारण कलेज फेस्ट गोटे यंग पिला जो जोश थाए जो एनर्जी थाए से आम मानक आहरी मोटिवेट कै स्टेज आहरी भल परफर्म करने तो बहुत बढ़िया लगुच्छे आई जुबिन टेम के सहित मन भाव में गीत भी स्टार्टिंग करी आगामी दिन में मुझे यूट्यूब फैन फेस्ट परफर्म करा जाऊँ आप मध्य आशीर्वाद खाओ आम कलाकार मैंने भाई भाई मान प्रति आमती आम आहरी आगे आगे जीव आल भल जगार परफर्म करार नाम जमी आगे आसवा परवर्त खबर को राज्य में कर्म निजुक्ति सुजोग नथिबारु प्रत्येक दिन निरीह युवक राज्य बाहर निष्पेषित अवहेलित अवस्था जीवन हारुछन्ति जहाँ को विरोधी दल सरकार को घेरीता बेले आज आउ एक दृष्टांतमूलक उदाहरण देखा मिली कटक जिला निश्चिंतकोइल ब्लक अश्रेश्वर ठार देखा रिपोर्ट कटक जिला निश्चिंतकोइल ब्लक अश्रेश्वर पंचायत पाइकिरापुर गाँव 38 वर्षीय युवक जगन्नाथ बेहरा मेकानिकल आईटीआई और स्नातक पढ़ी ओडिशार चाकरी न पाई 4 वर्ष तले छत्तीसगढ़ राज्य रायगड़ा जिला एमएसपी स्टील प्लांट रे क्रेन मेंटेनेंस ऑपरेटर भाव कार्य करते हेले गतकाली मृत्यु को एड़ाई पारिनथिले जगन्नाथ प्लांट रे सेफ्टी किट और सेफ्टी मेजर रूल पालन अभाव हेतु विद्युत आघात प्लांट मध्य प्राण हर 38 वर्षीय जगन्नाथ हेले एक सहजरे ग्रहण कर पारुनाहाती परिवार लोके यहा एक सुचिंतित हत्याकांड बोली अभियोग आनी परिवार लोके जीएम सहित मोर जहाँ कथा जीएम आमको कनभिन्स करेले एपीएफ कटुची
एस आई कटुची आ सब प्रकार बेनिफिट से पाइबे किंतु आम कनफर्म नुह कहीं आम कंपानी भितरक जाइनु आमको हस्पिटाल जीएम डीजीएम एसबु आम सहित हस्पिटाल कथबार्ता आलोचना करूँ आम स्पट उपरको जाइनु से आमको गोटे डेट दे आसंता सोमवार पर आपण जो मुहूर्त में फैमिली की नहींक्र आसिले से समस्त प्रकार सुविधा देवे आमको प्रतिश्रुति। सेपटे शव व्यवच्छेद पर छत्तीसगढ़ पुलिस सहायतार एक स्वतंत्र आंबुलांस जगे जगन्नाथ शव ताक पैतृक घर पाइकरापुर गाँव में पहुंचला शोकाकूल परेश ग्राम्य श्मशान में शव सत्कार कर घर पत्नी सुनीता सांग को दुईट छोट पु पक्षाघात पीड़ित बापमा घर एकम्र रोजगारक्षम पु को हर संपूर्ण शोक बुड़ी जापटे कंग्रेस वरिष्ठ नेता देवेन्द्र साहू पर लोक भेट सांत्वना देवा सहित राज्य सरकार राज्य में कर्म निजुक्ति अवहेला जो एभली घटना घटू एस तुरंत एक टीम छत्तीसगढ़ पठाई तदंत करने सहित जगन्नाथों पर 50 लाख टंका सहायता दावी कर। वहाँ एक्सीडेंट हुआ था कंपनी में, उसका पीएम के लिए वहाँ आया था, तो वहाँ कंपनी वाले गाड़ी को बुक किए, फिर वहाँ से डेड बॉडी को छोड़ने के लिए यहाँ उनके गृह ग्राम भेजे। हादसा कहाँ से हुआ था? हादसा कंपनी में हुआ था, कौन सी जगह में? कंपनी का तो नाम नहीं मालूम है अपने को। कहाँ के कंपनी? अब कंपनी वहाँ से लगभग 20 किलोमीटर है, 22 किलोमीटर। उनका लोकेशन क्या है? लोकेशन जामगांव साइड। अश्वरेश्वर गाँव रो जगन्नाथ मृत्यु घटला से अंचल समस्त मेयमाण हो पड़ते एक अकाल मृत्यु घटला जो थे कि विश्वास कर नथले तार छोट छोट पिला दुटी बहु कष्ट से स्वीकार करते रोजगार पाई से जड़े ही केवल थिला घर चलियापाई किंतु सब बड़ कथा हूँ जो मैंने आम ओडिशा रो बाहर चाकरी करते दादन श्रमिक भाई कम करें होटेल पोछुची किए होटेल खाऊ किए कौ कंपानी में पड़ उठी से पिंडार शोकी चाकरी कर राज्य सरकार कौन सी चाकरी ये नजी शह शह संख्यार पिला आज बाहर ये भाव पड़ते ये लेबर कमिशन पाखे रिपोर्ट ना केते लोक ओडिशा रे बाहर अच्छा से माने किपर अच्छा ईपीएफ मिलू कि ना से किपर रोच्च कौन सी रिपोर्ट राज्य सरकार पाखे ना से आहरी अधिक मृत्यु घटव ये लोक मान दिनक दिन आहरी दुख बढ़ी उठ कहीं जो पर आज चलीगले समाज रु आज गाँव में समस्त निर्माण शह शह संख्यार लोक ये ढाई एथु जमापड़ी जी अंचल केत पपुलार था केत लोक आज अश्रु नवेदन करमशान में तेज कंपानी जगन्नाथ ईपीआई फंड टा जमा कर जीवन बीमा कर बुझाक आम कहीं ना जगन्नाथ मृत्यु पर रोगीणा बापा और नाबालक दुई पुख दुख बुझे कि देखा बाकी रहा। कटक जिला मांगरू सुभाषिष बसंत राय रिपोर्ट हेडलाइन ओडिशा ओडिशा प्राइम बुलेटिन को रखुच अधिक खबर पर लगन करूँ आम वेबसाइट www.headlinesodisha.com आम फेसबुक पेज www.facebook.com/headlinesodisha.tv लगइन कर अपडेट न्यूज पाइपे रात 9 रही खबर 8:09 बुलेटिन को रखुचु नमस्कार।